क्या आपको कभी हैरत हुई है कि किसी को जमई लेते देखकर आप भी वैसा करने पर क्यों मजबूर हो जाते हैं? जी हाँ, वाकई जमई किसी छूत की तरह है जिसको देखना तो एक तरफ, इस लफ्ज यानी जमई को पढ़कर भी आप मुंह खोलकर सांस खींचने पर मजबूर हो जाते हैं। मगर ऐसा क्यों होता है? साइंसदानों ने इसकी मुमकिन वजह दरियाफ्त की है। इटली की बुलानिया यूनिवर्सिटी की इस तहकीक में हमारे दिमाग के अंदर छुपे इन मैकेनिज्म की जांच पड़ताल की गई जो हमें दूसरों को देखकर जमई लेने पर मजबूर कर देते हैं। उन्होंने ऐसे मुनफरिद दिमागी अमल का इंकशाफ किया जो हमें दीगर अफराद की नकल करने पर मजबूर करता है। तहकीक के मुताबिक ये दिमागी अमल न सिर्फ एक मुनफरिद इंसानी रवैया है बल्कि समाजी ताल्लुकात की बुनियाद भी साबित होता है। यानी ये दीगर अफराद से नई सलाहियतें सीखने से लेकर ताल्लुक मजबूत बनाने में किरदार अदा करता है। जमई के इसरार को जानने के लिए मुहक्किकीन ने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। उन्होंने दरियाफ्त किया कि दिमाग के मखसूस हिस्सों के दरमियान राब्ते खास तौर पर वेंट्रल प्रीमोटर कॉर्टेक्स PMV और प्राइमरी मोटर कॉर्टेक्स M1 के दरमियान राब्ता इस हवाले से अहम किरदार अदा करता है। यानी इनके बैस हम खुद कार तौर पर दीगर अफराद के रवैयों की नकल पर मजबूर हो जाते हैं। तहकीक में 80 सेहतमंद अफराद को शामिल करके 4 ग्रुप्स में तकसीम किया गया। हर ग्रुप को मुख्तलिफ काम करने के लिए दिए गए। नताइज से साबित हुआ कि PMV और M1 के दरमियान मजबूत ताल्लुक से लोगों की खुदकार नकल करने की शरह में इजाफा होता है, जबकि कमजोर ताल्लुक से इससे मुतजाद असर मुरतब होता है। मुहक्किकीन के मुताबिक नताइज से दिमागी लचक के बारे में नई चीजें समझने का मौका मिलेगा। इस तहकीक के नताइज जर्नल प्रोसीडिंग्स ऑफ द नेशनल अकेडमी ऑफ साइंसेज में शामिल हुए। वाज़ेह रहे कि कुछ अर्सा पहले एक तहकीक में बताया गया था कि 55% अफराद तो महज जमई लफ्ज को पढ़कर ही जमई लेने पर मजबूर हो जाते हैं। टेम्पल यूनिवर्सिटी की इस तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि जब लोगों को जमई यानी इंग्लिश में यॉनिंग बोलने पर मजबूर किया जाता है तो वो जमई लेने पर मजबूर हो जाते हैं। जमई सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं, दीगर जानवर जैसे बंदर, मगरमच्छ, सांप और कुछ मछलियों को भी जमई लेते हुए देखा गया है। क्या आपने भी कभी जमई को रोकने की कोशिश की है? तो इस हवाले से आपके सामने चंद दिलचस्प हक़ाइक़ सामने रखे जाएंगे। दांत पीस कर आप जमई को दबा नहीं सकते, इसकी आजमाइश भी आप कर सकते हैं। यानी जब जमई आने लगे तो दांतों को दबाकर उसे रोकने की कोशिश करें। इस कोशिश में नाकामी का सामना होगा क्योंकि जमई का कोई नामालूम मैकेनिज्म हमें जबड़े खोलने पर मजबूर कर देता है। जमई लेने से लोगों के मिजाज पर खुशगवार असरात मुरतब होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।